तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 302 दिन कंप्लीट हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। और दोस्तों मेरे पीछे से आप ये आवाज़ सुनाई आपको शायद दे रही होगी। मैं ये आवाज़ सुनाने के लिए ही आज इस पार्क में आया हूँ, क्योंकि ये जो आवाज़ है, ये चिड़िया की और बर्ड्स की जो आवाज़ है, ये आवाज़ उधर ही होती है जहाँ पेड़ ज़्यादा होते हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि कितने गहरे पेड़ लगे हुए हैं इधर, और इन पेड़ों के कारण ही इधर पक्षी भी ज़्यादा हैं। तो बचपन में जब हम देखते थे हमारे आसपास चिड़िया, तोते, कोयल वगैरह सब बोलती थी हमारे आसपास, बट अब वो धीरे धीरे करके हमारे आसपास से लुप्त हो गई है, क्योंकि हमारे आसपास के सारे पेड़ लगभग काट दिए गए हैं। वहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना दी गई है, कंस्ट्रक्शन कर दी गई है, मॉल्स बना दिए गए हैं। तो अब वो पक्षी कहीं उस जगह का सहारा लेते हैं जहाँ पर पेड़ ज़्यादा हों। तो इस जगह पेड़ ज़्यादा हैं तो यहाँ पर पक्षी भी ज़्यादा हैं। तो शाम को या सुबह आप कभी भी यहाँ पर आएंगे तो आपको ये आवाज़ ज़रूर सुनाई देगी। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं हमारे आसपास से जो पक्षी हैं और ये चिड़िया वगैरह और जो अलग अलग तरह के जो पक्षी हैं वो जीवित रहें, तो अपने आसपास ज़्यादा से ज़्यादा हरियाली क्रिएट करें और अपने आसपास मिनी फॉरेस्ट जैसे कोई भी खाली आपको जगह दिखे तो वहाँ पर छोटे छोटे जंगल बनाने की कोशिश करें, ताकि इन पक्षियों को दोबारा अपना घर मिल सके। तो धन्यवाद दोस्तों, हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं, आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, हम ऐसे पेड़ लगाते रहेंगे। थैंक यू।